गाइस क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब आप खैरियत से होंगे। आज हमने बनाया है ये गाजरों का हलवा। ये हमारा गाजरों का हलवा है और हमने बड़ी मेहनत से ये बनाया है। तो अभी मैंने अपने छोटे भाइयों को ये बना कर दिया है प्लेटों के अंदर डाल के, अब ये खा रहे हैं। हाँ जी, कैसा लगा आपको गाजरों का हलवा? ठीक है। मज़ा आया? कितना है? मज़ा आया। और ये मिस्टर इंडिया की वीडियो देख रहे हैं कंप्यूटर के अंदर, यूट्यूब के ऊपर। हाँ जी, बहुत बढ़िया बना हुआ है। अच्छा बना हुआ है ना, माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो आज अपने व्लॉग को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।